बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज रात और एतवार 16 जनवरी छुट्टी के रोज़ मुल्क भर का मौसम कैसा रहेगा? पंजाब समेत मुल्क के बाज़ मैदानी इलाकों से शदीद धुंध कब ख़त्म होगी? और 18 से 22 जनवरी के दौरान बारिशों के दो नए सिलसिलों के बायस कौन कौन से इलाकों में कब और कितनी बारिशें होंगी? ताज़ा तरीन मौसमी सूरत हाल के साथ हाजिर हूँ। मौसम की हर अपडेट से बाखबर रहने के लिए इब्राहिम मेहरबानी वेदर लवर से चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, बहुत शुक्रिया। ताज़ा तरीन मौसमी सूरत हाल के मुताबिक पंजाब समेत मुल्क के बाज़ मैदानी इलाकों में शदीद धुंध का सिलसिला जारी, जबकि मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में हल्के बादल दाखिल हो रहे हैं। महकमे मौसमियात की ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक आज रात और एतवार 16 जनवरी के रोज़ भी मुल्क के ज़्यादातर इलाकों में मौसम खुश्क और सर्द रहेगा। मगरबी हवाओं के नए सिलसिले के बायस मुल्क के बाज़ इलाकों में मतला जुज़वी अबर आलूद रहेगा, जबकि कश्मीर, गगन बल्तिस्तान और स्वात, दीर, मानसहरा, कोहस्तान, खैबर करम समेत बालाई खैबर पख्तूनख्वा और कोयटा, ज़ियारत, पशीन, किला सैफुल्ला, चमन, किला अब्दुल्ला, योब, बारखान, तुरबत, पंजगूर समेत चंद एक इलाकों में हल्की बारिश और बर्फबारी का इम्कान है। तहम वेदर लवर्स आने वाले मज़ीद 2 रोज़ तक मुल्क के ज़्यादातर इलाकों में किसी खतरे का बारिश और बर्फबारी का कोई इम्कान नहीं। इस दौरान पंजाब समेत मुल्क के बाज़ मैदानी इलाकों में शदीद धुंध का सिलसिला बदस्तूर जारी रहने का इम्कान है। वेदर लवर्स 18 से 23 जनवरी के दौरान बारिशों, बर्फबारी और यालाबारी के 2 नए सिलसिलों से मुतल्लिक आपको अपडेट करता चलूँ कि 18 से 20 जनवरी के दौरान कोयटा, योब, नौकुंडी, किला अब्दुल्ला, चमन, किला सैफुल्ला समेत बलूचिस्तान के मुख्तलिफ मगरबी इलाकों और मरी, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, कश्मीर, गलगित बल्तिस्तान और पेशावर, सवात समेत खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में अच्छी बारिश और बर्फबारी का इम्कान है। नाजरीन, 18 से 20 जनवरी के दौरान ही डेरा गाजी खान डिवीजन्स, लिया, भक्कर, फैसलाबाद, लाहौर, खिता पठवार, अटक, जहलम, चकवाल, नारोवाल, सियालकोट, गुजरांवाला, मियाँ वाली समेत बालाई और वस्ती पंजाब के इलाकों में भी सिर्फ कहीं कहीं बारिश का इम्कान है। तहम कराची समेत सुबह सिंध और जनूबी पंजाब के ज़्यादातर इलाकों में इस दौरान मौसम खुश्क होगा। अच्छी बारिश के इम्कानात इंतहाई कम हैं। तहम नाजरीन, 21-22 जनवरी वाले बारिशों और बर्फबारी के सिलसिले के बायस पंजाब, बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान समेत मुल्क के ज़्यादातर बालाई और वस्ती और बाज़ जनूबी इलाकों में ज़्यादा अच्छी बारिशों और बर्फबारी के इम्कानात हैं। बारिशों के इन 2 सिलसिलों के बायस इंशाअल्लाह सबसे ज़्यादा बारिश 18 से 19 जनवरी यानी मंगल से बुध और 21-22 जनवरी यानी जुम्मा से हफ्ता के दौरान होंगी। इस दौरान मरी, कागान, नारान, सवात, गिलियात, कोयटा समेत मुल्क के पहाड़ी इलाकों में शदीद बर्फबारी का इम्कान भी है, जबकि बारिशों के नए सिलसिलों के बायस पंजाब समेत मुल्क के मैदानी इलाकों में जारी शदीद धुंध का खात्मा भी मुमकिन है। पिछले 24 घंटों के दौरान वेदर लवर्स सबसे कम दर्जा हरारत लेह में -15 और कालाम और अस्तौर में -12 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड हुआ।